अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है उस्मान खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं ओप्पो A6 प्रो स्मार्टफ़ोन के बारे में बात करूंगा जो कि ओप्पो ने अपना एक नया मिड रेंज प्राइस फ़ोन पाकिस्तान में लॉन्च किया है। तो दोस्तों इस वीडियो में इस फ़ोन के तमाम स्पेक्स और फीचर्स की बात करूंगा कि आपको ये फ़ोन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए और इसके प्राइस क्या हैं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों सबसे पहले ओप्पो A6 प्रो के ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो इस फ़ोन में एंड्रॉयड 15 लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम मौजूद है। तो जो इसका अपना ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कलर OS 15 इसमें दिया गया है, जो कि दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम लेटेस्ट हैं। तो दोस्तों इसका जो वेट है वो 188 ग्राम इसका वेट है, तो ये एक लाइट वेट फ़ोन की भी कैटेगरी में आता है। तो इसमें जो सिम्स की ऑप्शन है तो ड्यूअल सिम, ड्यूअल स्टैंड बाय नैनो सिम की इस फ़ोन में ऑप्शन दी गई है। तो जो इसमें कलर्स अवेलेबल हैं वो ब्लू और रेड कलर्स में, 2 कलर्स में ये पाकिस्तान में लॉन्च किया गया है। तो जो इसकी फ्रीक्वेंसी नेटवर्क है तो ये पाकिस्तान में 4G वेरिएंट इसमें लॉन्च किया गया है, लेकिन ग्लोबली जो है ये फ़ोन 5G में आता है। लेकिन पाकिस्तान में अभी कोई भी ऐसी सर्विस मौजूद नहीं है, कंपनी मौजूद नहीं है जो कि 5G सर्विसेज प्रोवाइड करती हो। तो इसीलिए इसे पाकिस्तान में 4G में लॉन्च किया गया है। तो दोस्तों इस फ़ोन के जो CPU प्रोसेसर है तो इसमें तीनों प्रोसेसर बहुत ही पावरफुल है। तो जो CPU प्रोसेसर है वो ऑक्टा कोर 2.2 गीगाहर्ट्ज़ कोर्टेक्स और 2.0 गीगाहर्ट्ज़ कोर्टेक्स A55 इसमें CPU प्रोसेसर दिया गया है। तो जो इसका चिपसेट है वो मीडियाटेक हीलियो 100 इस फ़ोन में दिया गया है, तो ये भी एक पावरफुल चिपसेट की कैटेगरी में आता है। तो जो इसका ग्राफिक प्रोसेसर है वो GPU Mali G57 इस फ़ोन में दिया गया है। तो ये तीनों प्रोसेसर पावरफुल प्रोसेसर की कैटेगरी में आते हैं, जो कि आपके फ़ोन की परफॉर्मेंस को बेहतर बनाते हैं। तो दोस्तों इस फ़ोन में जो डिस्प्ले टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है तो एमोलेड इस फ़ोन में डिस्प्ले मौजूद है। तो जो इसका डिस्प्ले साइज़ है वो 6.57 इंचेस इसका डिस्प्ले साइज़ है। ये ना बहुत ज़्यादा बड़ा है और ना छोटा है, दरमियाने साइज़ का ये डिस्प्ले है। तो दोस्तों इस फ़ोन में जो प्रोटेक्शन यूज़ की गई है डिस्प्ले के लिए वो एक नई टेक्नोलॉजी, नया नाम यूज़ किया गया है। AGC DT स्टार D प्लस इस फ़ोन में जो है वो डिस्प्ले प्रोटेक्शन यूज़ की गई है। अब ये कैसा है ये तो यूज़ करने पर ही पता चलेगा। तो कंपनी का दावा है कि आपका फ़ोन अगर बहुत ज़्यादा हाइट से गिरता है तो ये फ़ोन भी महफूज़ रहेगा और इसका डिस्प्ले भी। तो जो एक्स्ट्रा फीचर है डिस्प्ले का वो 120 हर्ट्ज़ तक डिस्प्ले रिफ्रेश रेट प्रोवाइड करता है। तो जो इसकी पीक ब्राइटनेस है डिस्प्ले की वो 1400 निट्स तक पीक ब्राइटनेस प्रोवाइड करता है। तो दोस्तों इस फ़ोन की मेमोरी फीचर की बात करें तो पाकिस्तान में एक ही वेरिएंट मेमोरी में लॉन्च किया गया है। तो जो इसमें बिल्ट इन मेमोरी है वो 128 जीबी तक बिल्ट इन मेमोरी और 8 जीबी रैम के साथ ये फ़ोन आता है। तो इसमें माइक्रो एसडी कार्ड की भी स्लॉट दी गई है, तो आप माइक्रो एसडी कार्ड जो है वो 256 जीबी तक आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इस फ़ोन के कैमरा फीचर की बात करें तो इस फ़ोन में डुअल कैमरा सेटअप दिया गया है। तो 50 मेगापिक्सल इसका मेन कैमरे का सेंसर है और जो इसका अल्ट्रा वाइड कैमरा है वो 2 मेगापिक्सल इस फ़ोन में दिया गया है। तो जो इसका सेल्फी कैमरा है वो 16 मेगापिक्सल इस फ़ोन में दिया गया है। तो जो इसके कैमरा फीचर हैं वो फेस डिटेक्शन है, पैनोरामा वीडियो जैसे कैमरा फीचर दिए गए हैं। तो जो इसके दोनों कैमरे फ्रंट और बैक वो 4K वीडियो को सपोर्ट नहीं करते, 1080 पिक्सल को सपोर्ट करते हैं। तो कैमरा के लिहाज से भी ये बेहतरीन फ़ोन है, क्योंकि ओप्पो के जितने भी फ़ोन आते हैं वो कैमरा के लिहाज से फ़ेमस है, क्योंकि इनका कैमरा दूसरे फ़ोन के मुकाबले में काफ़ी बेहतर होता है। तो दोस्तों इस फ़ोन में जो कनेक्टिविटी फ़ीचर है वो वाईफ़ाई डुअल बैंड हॉटस्पॉट इस फ़ोन में दिया गया है। तो जो इसका ब्लूटूथ वर्ज़न है कनेक्टिविटी का वो 5.4 इसमें दिया गया है और इसके अलावा NFC सपोर्ट भी इसमें मौजूद है। तो जो इसकी यूएसबी पोर्ट है वो टाइप सी 2.0 इस फ़ोन में दी गई है। तो दोस्तों इस फ़ोन में जो सेंसर फीचर है तो जो इसका फिंगरप्रिंट सेंसर है वो अंडर डिस्प्ले दिया गया है। तो और इसके अलावा जायरो, कंपास, प्रोमैक्सिटी जैसे सेंसर फीचर इस फ़ोन में दिए गए हैं। तो जो इसका ऑडियो फीचर है तो 3.5 mm ऑडियो जैक विद सिंगल स्पीकर ये फ़ोन आता है। तो दोस्तों अब इसकी गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो प्रोफेशनल गेमिंग के लिए ये कोई आइडियल फ़ोन नहीं है। तो आप इसमें पबजी जैसी गेम बड़े आराम से मैक्स सेटिंग पर भी प्ले कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा हैवी गेम लाइक GTA 5 जैसी गेम आप इसमें प्ले नहीं कर सकते। तो पबजी खेलने वालों के लिए भी ये बेहतरीन फ़ोन है, लेकिन प्रोफेशनल गेमर्स के लिए कोई आइडियल फ़ोन नहीं है।
तो दोस्तों इस फ़ोन में जो वाटर प्रूफ टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है वो IP69 इस फ़ोन में यूज़ की गई है, तो आपका फ़ोन अगर आधा घंटा पानी में पड़ा रहता है, तो इस फ़ोन को कुछ भी नहीं होगा। तो ऐसे फीचर जो हैं वो अंडर वाटर फ़ोटोग्राफ़ी के भी काम आते हैं, जो लोग समुद्र की गहराई में जाते हैं और वहाँ के मनाज़र वग़ैरह भी कैच कर सकते हैं, तो पानी इस फ़ोन में नहीं जाएगा। तो दोस्तों अब इसकी बैटरी कैपेसिटी की बात करें तो इसमें 7000 एमएएच की एक बड़ी बैटरी दी गई है। तो जो इसका फ़ास्ट चार्जिंग फ़ीचर है वो 80 वॉट तक फ़ास्ट चार्जिंग फ़ीचर दिया गया है, तो 0 टू 100 ये आपके फ़ोन को तकरीबन 50 मिनट में कंप्लीट चार्ज करेगा। तो जो इसका वायरलेस फ़ास्ट चार्जिंग फ़ीचर है वो 33 वॉट तक दिया गया है। तो दोस्तों अब इसकी मेन चीज़ प्राइस की बात करें तो ये पाकिस्तान में ऑफ़िशियली ₹75,000 के प्राइस में लॉन्च किया गया है। तो मेरे हिसाब से ये बहुत ज़्यादा मुनासिब प्राइस है, तो इस प्राइस में आपको एक बेहतरीन कैमरा और गेमिंग फ़ोन मिलता है और एक बड़ी बैटरी इसके साथ आती है। तो जो लोग मिड रेंज प्राइस में एक बहुत अच्छा फ़ोन लेना चाहते हैं तो उनके लिए ये बेहतरीन चॉइस है। क्योंकि जो ओप्पो के फ़ोन होते हैं वो कैमरा और क्वालिटी के लिहाज से बेहतरीन फ़ोन है। तो दोस्तों ये था आज का रिव्यू। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अब मैं मिलूँगा आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।